नमस्कार, मेरा नाम डॉक्टर रूबी बंसल। मैं प्रिवेंटिव हेल्थ एक्सपर्ट और HIV स्पेशलिस्ट भी हूँ। कल हमने बात की थी कोरोना वायरस से बचने के लिए क्या क्या प्रिवेंशन है। उसका आज मैं दूसरा एक और महत्वपूर्ण जो एहतियात है वो बताने जा रही हूँ आपके कफ एंड स्नीज एटिकेट। क्या होती हैं ये? हम लोगों ने सभी ने देखा होगा कि जब हमें खांसी, लोग सड़क पर चलते हैं, खांसते हैं, छींकते हैं तो और किसी भी तरह से एकदम से बिना कोई प्रोटेक्शन लिए एक दूसरे के ऊपर खांस देते हैं। जो भी ये कीटाणु कोई भी बीमारी के, चाहे वो टीबी के हों, चाहे फ्लू के हों, चाहे इस कोरोना वायरस के हों, एयर में आते हैं तो ये जो है लोगों के दूसरे लोगों तक पहुंच सकते हैं। तो क्या है स्पेशली आज के समय में, कोरोना के समय में कफ एटिकेट्स? जब भी आपको खांसी या छींक आए तो अपनी कोहनी का इस्तेमाल करिए। दिस इज द राइट वे, ना कि दिस इज रॉन्ग। ये क्योंकि इससे क्या हुआ कि अगर आपके हाथ में जो आपके ही कीटाणु हैं वो आ गए और इसको आप इस सरफेस से छुएंगे तो यहाँ पर कीटाणु लग जाएंगे, आप पेन को छुएंगे तो कीटाणु लग जाएंगे, आप किसी भी चीज को छुएंगे तो कीटाणु लग जाएंगे। अगर आपने इस तरह से किया भी है तो अच्छे से उस हाथ को, अपने हाथों को स्टेरिलियम से या साबुन और पानी से बहुत अच्छे तरीके से धोएं और तभी उनको अपने चेहरे या किसी भी और जगह पर छुएं या सतह पर छुएं। अपने आसपास की सतह को भी साफ रखें। परंतु जब भी आप कहीं भी हैं, आप घर में हैं, बाहर हैं, अगर आपको खांसी या छींक आती है तो इम्पॉर्टेंट है कि आप अपनी कोहनी में ही उसको खांसी या छींकें। अगर आप टिश्यू का इस्तेमाल करते हैं तो टिश्यू को मुंह पर रखकर उस टिश्यू को साथ साथ बंद डब्बे में के अंदर ही डालें और उसके बाद अपने हाथों को धो लें। रुमाल का इस्तेमाल करते हैं तो रुमाल को भी, अगर आपने रुमाल में छींका और रुमाल बहुत डेंजरस होता है क्योंकि आपने उसी में छींका और उसी को फिर पॉकेट में रख लेते हैं, तो वो भी करने से बचें। अगर आप घर में और अगर आपने रुमाल में छींका है या रुमाल में खांसा है तो उसको साथ साथ जो है धो दें और अपने हाथों को भी धो लें। तो यही हमारा आज का कफ एटिकेट्स का संदेश है और प्लीज इसको करिए, कोरोना वायरस से बचिए।